अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, टुडे वी विल स्टार्ट अबाउट द डिटेक्शन एंड द मेजरमेंट ऑफ रेडियो एक्टिविटी बाय जीएम काउंटर एंड सिंटिलेशन काउंटर एज वेल एज इन टुडे टॉपिक वी विल आल्सो स्टडी द हाफ लाइफ एंड द एवरेज लाइफ ऑफ आवर रेडियो एक्टिव न्यूक्लियाइड। सो लेट्स स्टार्ट अवर टॉपिक। Before going to start the measurement of radioactivity, first we will see the activity of a radioactive substance. The activity of a radioactive material is defined as the rate at which the nuclei disintegrate to its constituent decay. It means when any radioactive material is disintegrate into its daughter nuclei, the amount of radioactive material which is going in the process of disintegration is known as the activity of a radioactive material. In other words, we can say that the activity will refer the amount of a radioactive material which is under the process of disintegration. So the rate of nuclear disintegration is directly proportional to the number of unstable nuclei present in a sample. Consider that if the amount of our parent nucleide sample is represented by the symbol N, then we can say that after some time the amount of the parent nucleide will be decreased with the passage of time because the parent nucleide are converted into the daughter nucleide. So we will see that how this process will work out. As we are very well aware of that the rate of reaction at the radionuclide reaction, their rate will be measured by rate of decay. So the rate of decay of parent nuclide will be equal to the minus dN over dT. It means this will be directly proportional it means that rate of decay is directly proportional to the concentration of the amount of the unstable nuclide. It means we can write here the unstable nuclei amount, right? It means the unstable nuclei amount. Here we can write it here in this form. There is some problem. It means that the rate of decay of reaction is directly proportional to the concentration or the amount of unstable nucleide, right? And the unstable nucleide, the amount of unstable nuclide is represented by the symbol capital N. And you are very well aware that when proportionality sign is removed, then we will introduce the symbol of equal as well as the symbol of K, which represent the constant. So the rate of decay will be equal to minus dN, because the rate is the measurement of any substance with respect to time. So we will introduce the term that is dT. So the change in the rate of decay of any reaction will be represented by the symbol minus as with respect to time, that is dT. Hopefully it is clear to all of you. So we have learned in today's topic that the rate of decay will be equal to minus dN over dT, which is equal to kN, where K represent the rate constant and T is the time. So in other words, the unit of activity is basically the amount of radioactive nuclide
can be represented or can be measured in term of disintegration per second because it is the ratio of radioactive nucleide with respect to time, and the unit of time is second, while the unit of disintegration will be represented in a different term, that is the SI unit of activity is measured in term of becquerel. Becquerel is the scientist name on which the unit is derived on its name, that is the Becquerel, Henry Becquerel. In the same way, another scientist that is known as the Marie Curie and Pierre Curie. So the another unit of disintegration of the activity is also in our common practice, that is the Curie unit, and it is represented by the symbol that is Ci. And the rate of decay will be equal to 3.7 multiplied 10 raised to power 10 disintegration per second. So we can measure the different Curie unit, that is as we have know that the rate of decay will be equal to minus dN over dt, it will be equal to kN. So the one Curie unit, that is 1 Ci, will be equal to 3.70 multiplied 10 raised to power 10 disintegration per second. It means one Curie unit will be equal to these values, while one millicurie and one microcurie will also in our practice. So for millicurie, the term 10, that is 10 raised to power minus 3, when substituted here, this answer will be reduced to 3.7 multiplied 10 raised to power 7 disintegration per second. While the term micro is equal to 10 raised to power minus 6. So when we will subtract the 10 raised to power minus 6 from 10 raised to power 10, the answer will be reduced to 10 raised to power 4. So the 1 microcurie will be equal to 3.7 multiplied 10 raised to power 4 disintegration per second half-life. Now we will also study in today's topic the half-life. In your physical textbook, you have many times learned in chemical kinetics. Now we will see the half-life, that is the half-life is a phenomena in which the radioactive nucleide is converted into its half, its amount, by emitting the radiations. The time which is required for the conversion of parent nucleide into a daughter nucleide is known as the half-life. So when we will discuss the equation for the half-life, that when time T is equal to half, then the concentration of the amount of the sample will also half. So we will discuss it here in the on whiteboard, that when time, it means that when time will be equal to T half, it means when time is equal to T half, half, then we can say that the original amount of the substance which is present at start, when it means that when time will be equal to zero, it means that when time will be equal to zero, then the amount of the substance of the reactant is maximum. It means amount of the substance at start is maximum. It means that at start, when time is equal to zero, the concentration of the substance which is taken at the beginning is also in maximum condition.
So we can say that when the time will reach to t half, it means that when time will be reached to t half life, then the original amount of the substance which is taken initially will also reduce to half. So it is represented by n is equal to n naught by 2. Hopefully it is clear to all of you. Now we will proceed our topic. That when time with t is equal to half, then the concentration of the amount of the sample will also reduce to half amount of the sample which is taken initially. So we can say that the equation of half life is equal to 2.303 by k. That is the equation log n naught over n. बच्चों ये वो इक्वेशन है जो कि आपने इसका जब रेडियो एक्टिव डिके कांस्टेंट जो है वो फाइंड किया था तो उस टाइम आपने डेरिवेशन यहाँ तक कंटिन्यू की थी दैट दिस इक्वेशन विल बी इक्वल टू लॉग एन नॉट बाय एन था. तो जब हमने टाइम को टी हाफ के इक्वल किया है तो अभी हमने बात की कि जो ओरिजिनल अमाउंट ऑफ द सब्सटेंस होती है उसका भी हम क्या ले लेते हैं, हाफ ले लेते हैं. तो जैसे ही आप इसका हाफ लेते हैं तो यहाँ पे चूंकि जो चीज डिनोमिनेटर के नीचे आती है वो फिर ऊपर चली जाती है और जो लॉग टू है वो सिंपल किस में कन्वर्ट हो जाता है, वन के इक्वल आ जाता है. और ये एन नॉट के साथ क्या हो जाएगा, कट जाएगा और लॉग टू ऊपर जाके किस में कन्वर्ट हो जाएगा. और जब आप इसकी फर्दर कन्वर्जन निकालेंगे तो ये आंसर आपका टोटली 0.693 बाई के इक्वल आ जाएगा. तो ये आपके पास हाफ लाइफ का फार्मूला आ जाएगा कि जब भी आपके पास न्यूमेरिकल आएंगे हाफ लाइफ से रिलेटेड तो टी इज इक्वल टू टी हाफ विल बी इक्वल टू 0.693 बाई के इक्वल होगा. तो यहाँ से हमें ये पता चला कि जो हाफ लाइफ होती है किसी भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट की, इसको हम ऐसे डिफाइन कर सकते हैं कि ये वो टाइम पीरियड होता है जो कि हमें चाहिए होता है किसी भी 50% ऑफ द इनिशियल अमाउंट ऑफ द रेडियो एक्टिव एलिमेंट को डिसइंटीग्रेट करने के लिए. डिसइंटीग्रेट का क्या मतलब है कि जब भी हमारे पास यूरेनियम का एलिमेंट होगा, ठीक है, तो यूरेनियम के एलिमेंट को हम किसके अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं, थोरियम के एलिमेंट के अंदर हम लाके इसको कन्वर्ट कर सकते हैं. तो जब भी आप इसको कन्वर्ट करेंगे तो कन्वर्ट करने के बाद हमारे पास जो हाफ अमाउंट होगी रिएक्टेंट की वो किस में कन्वर्ट हो चुकी होगी, डॉटर न्यूक्लियाइड में. इट मीन हाफ लाइफ जो है ये वो दौरानिया है या ये वो टाइम पीरियड है जो कि स्मॉल भी हो सकता है, लॉन्ग भी हो सकता है. ये टाइम पीरियड हाफ लाइफ का सेकेंड्स में भी हो सकता है, मिली सेकेंड में भी हो सकता है, या इवन के ये ईयर्स तक या बिलियन ईयर्स तक भी किसी एलिमेंट की हाफ लाइफ हो सकती है. तो इसको जो है वो हम ये कहते हैं कि जो इसमें रेट होता है इट विल बी डिक्रीज एज द रेडियो एक्टिव न्यूक्लियाइड इज ट्रांसफर्ड इनटू द प्रोडक्ट न्यूक्लियाइड. सो यहाँ पे हमें ये पता चला कि हर आइसोटोप की जो है वो अपनी एक कैरेक्टरिस्टिक हाफ लाइफ होती है. और इस प्रोसेस के दौरान क्या होगा कि स्टार्ट में जो हमारे पास एलिमेंट होंगे उनकी अमाउंट रिड्यूस होके वन हाफ रह जाती है. इट मीन इस प्रोसेस के अंदर जो अनस्टेबल न्यूक्लियाइड होते हैं उनकी हाफ लाइफ को हम ज्यादातर हाफ लाइफ का ही नाम देते हैं. और ये हाफ लाइफ जो है वो मिलियंस ऑफ सेकेंड, यानी एक सेकेंड का मिलियन वा हिसाब निकाल लें तो इतनी कम भी हो सकती है या फिर ये बिलियंस ऑफ ईयर्स तक भी जा सकती है. और हाफ लाइफ जो है तमाम रेडियो एक्टिव एलिमेंट की मखसूस खसूसियत होती है, यानी हर रेडियो एक्टिव एलिमेंट जो है उसकी एक पर्टिकुलर वैल्यू होती है हाफ लाइफ की, जिसके दौरान उसकी हाफ अमाउंट जो है वो टाइम गुजरने के साथ पीछे रह जाती है. तो अगर आप फर्ज करें कि एक रिएक्शन है जो कि आपका स्टार्ट हो रहा है 1 ग्राम ऑफ आयोडीन, आप जानते हैं कि जो आयोडीन 131 का आइसोटोप होता है इसको हम थायराइड कैंसर की ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल करते हैं. तो अगर आप इसको हॉस्पिटल में यूज कर रहे हैं ना रेडियोथेरेपी फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ थायराइड कैंसर, देन वी कैन से दैट के आफ्टर इट्स हाफ लाइफ दिस 1 ग्राम अमाउंट विल बी रिड्यूस टू वन हाफ दैट इज दी 0.50 ग्राम. इन द सेम वे व्हेन अनदर हाफ लाइफ पीरियड ऑफ आयोडीन 131 हैज बीन इलैप्स देन इट्स रिमेनिंग अमाउंट व्हिच इज इनिशियली दैट इज 0.5 एंड व्हेन इट विल रिड्यूस टू हाफ देन इट इज कन्वर्टेड इनटू 0.250 ग्राम. एंड दी हाफ लाइफ टाइम फॉर आयोडीन 131 इज 8.07 डेज. इट मीन्स दैट आफ्टर दी 8 डेज द 1 ग्राम अमाउंट ऑफ आयोडीन इज रिड्यूस टू 0.50 एंड आफ्टर अनदर 8 डेज इट्स अमाउंट इज रिड्यूस टू 0.250 एंड दिस प्रोसेस इज गोइंग ऑन एंड सो फॉर्थ. सो वी कैन से दैट आफ्टर दी हाफ लाइफ द अमाउंट ऑफ द सब्सटेंस इज नॉट इक्वल टू 0 बट इट इज रिड्यूस टू इट्स इनिशियल अमाउंट ऑफ द सब्सटेंस रिड्यूस टू 1/2.
So here is the graph for the half-life period when each half-time has been passed for one isotope of iodine in this case. So we can say that the 1 by 2 amount is left behind, and after another half lifetime, 1 by 4th amount, and the same way another amount, that is the 1 by 8 amount of the radioactive substance will be left behind. So the usual method for determining the half life is by measuring its decay constant. As you have seen in the formula, that half life will be equal to 0.693 by K, and K is your decay constant. And if you know the value of decay constant, then you can measure the half lifetime for any radioactive isotope. So you can calculate your half life from this equation. And now we will see the average lifetime, average half life, sorry. तो एवरेज हाफ लाइफ को बच्चों हम रिप्रेजेंट करते हैं स्मॉल टी के साथ. ये डैश थोड़ा साइड पे लिखा गया है, ये इसके ऊपर आता है. तो जितने भी एटम्स होते हैं रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स के, ठीक है, उनके अंदर कॉन्स्टेंटली डिसइंटीग्रेशन का प्रोसेस जारी रहता है, और हर एलिमेंट की हाफ लाइफ जो है वो डिफरेंट होती है. तो वो एटम जिसकी डिसइंटीग्रेशन पहले हो जाए, उनकी लाइफ टाइम जो होता है वो बहुत ही शॉर्ट होता है, जबकि वो एलिमेंट जिनका हाफ लाइफ का दौरानिया काफी लॉन्ग होता है या डिसइंटीग्रेशन का टाइम उनका काफी लॉन्ग होता है, उनके लिए जो प्रोसेस ऑफ डिसइंटीग्रेशन है इट विल कंटिन्यू इनडेफिनेटली. ठीक है, तो इससे हमें क्या बात समझ आई कि वो तमाम एटम जिनकी डिसइंटीग्रेशन जो है वो बहुत ही शॉर्ट लाइफ टाइम होती है, जबकि कुछ ऐसे होते हैं जिनके लिए काफी लॉन्ग होती है. तो हम इस तरह से प्रोसेस ऑफ डिसइंटीग्रेशन को जो है वो कंटिन्यू करवा सकते हैं काफी इनडेफिनेटली तक. का मतलब यह है कि हम कोई टाइम पीरियड इसके लिए मुकर्रर नहीं कर सकते कि किसी एलिमेंट की जो है वो हाफ लाइफ डिफरेंट होगी और दूसरे एलिमेंट की हाफ लाइफ की वैल्यू डिफरेंट होगी. तो अगर आपने एक सैंपल के अंदर आपके पास मिक्सचर्स ऑफ आइसोटोप्स मौजूद हैं और हर एलिमेंट की अपनी पर्टिकुलर हाफ लाइफ का टाइम है, तो अगर आपने उस सूरत में हाफ लाइफ कैलकुलेट करेंगे इन द प्रेजेंस ऑफ डिफरेंट एलिमेंट के लिए, तो फिर आपने वहां पर क्या करना है, उनकी एवरेज लाइफ टाइम जो है वो यूज करनी है, क्योंकि वहां पर जो है वो टोटल लाइफ टाइम फॉर रेडियो एलिमेंट दे आर मीनिंगलेस. So instead of taking the total decay period, another term which is generally used in average life period, that is known as the average half-life. So we can define the average life that the statistical average of the lives of all the atoms present at that time is called the average life. And the average life of a radioactive element is reciprocal to the disintegration constant. यानी इसकी वैल्यू भी सेम उसी तरह ही होगी जैसे आपने पहले पढ़ा कि 0.693 by k होता है. तो लेकिन यहाँ पे आपने एवरेज लाइफ टाइम को किसके इक्वल करना है कि ये रेसिप्रोकल है डीके कांस्टेंट के. तो अभी आपने हाफ लाइफ की इक्वेशन पढ़ी थी कि वो 0.693 बाय के इक्वल होती है. तो अगर आप के की वैल्यू निकालें तो के की वैल्यू 0.693 ओवर टी हाफ के इक्वल होती है. तो अगर आप इस वैल्यूज को इसके अंदर सब्स्टिट्यूट करेंगे तो ये इक्वेशन आपकी क्या हो जाएगी, टी हाफ ओवर 0.693 के. तो अगर आप इसको इसके साथ डिवाइड करें तो आंसर निकलता है दैट इज 1.44 टी हाफ लाइफ के. तो एवरेज हाफ लाइफ का फार्मूला क्या होगा कि आप 1.44 को उस पर्टिकुलर एलिमेंट की जो हाफ लाइफ है उनके साथ आप मल्टीप्लाई करेंगे. तो इस तरह से इस एक्सप्रेशन को हम इस्तेमाल कर सकते हैं फॉर द रेट ऑफ डिसइंटीग्रेशन ऑफ अ रेडियो एक्टिव सब्सटेंस के लिए. और इस तरीके से जो एवरेज लाइफ है रेडियम एलिमेंट की वो निकलती है जो 24,000 ईयर्स. ठीक है, उसके बाद बच्चों एक और हमारे पास मेजरमेंट्स के लिए आपके सिलेबस में जो टॉपिक इंक्लूड किए गए हैं दैट इज जीएम काउंटर, जिसे हम जीगर म्यूलर काउंटर या जीएम ट्यूब भी बोलते हैं, और इसी तरह विल्सन क्लाउड चैम्बर. ये दोनों जो है वो आपके सिलेबस का मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है. लेकिन जो आपके प्रीवियस पेपर्स प्रीवियस ईयर्स में आए हैं उनके अकॉर्डिंग आपको एक दफा ये क्वेश्चन आया था कि राइट डाउन ऑल द मेथड्स फॉर द डिटरमिनेशन ऑफ द रेडियो एक्टिविटी. तो उसके अंदर आपको चारों मेथड्स लिखने थे. तो मेरा मेन फोकस जो है वो इन्हीं दोनों पर रहेगा, दैट इज जीएम काउंटर एंड विल्सन क्लाउड चैम्बर. बट अनदर टू टेक्निक्स दैट इज द सिंटिलेशन काउंटर एंड फोटोग्राफिक मेथड विल आल्सो बी डिस्कस. बट the three techniques will be discussed in our next lecture, but in today lecture you will study only the GM counter. And GM counter is evolved from the ionization chamber. Ionization chamber is another technique for the measurement of the radioactivity. So the GM counter is very efficient and it is an accurate device for the counting of the individual particles. Because the detection is generally in the form of a tube, so it is known as the GM tube or Jiegermüller tube. And these terms are the term that is the GM. They are frequently used for the measurement of the radioactivity.
So here is the term which is known, that how a positive ion will be formed when any gaseous sample is deposited. So we can say that if it is an element where different shells are present, and if any radioactive ray is present, that is either alpha rays, beta rays, or gamma rays, these rays possess energy, so they have a property to knock out the valence shell electron from their atom. As a result, they are converted into a positive ion by losing its one electron. So, student, before discussing the whole process or the working of GM counter, you should know about that any gaseous atom will be knocked out by the presence of the radioactive radiations. So before going to discuss the working of GM counter, first we will see its construction. In this diagram, you can see a simple GM tube. Here there are different types of metal is present. You can see here that in the center, here the central portion is consist of tungsten wire. बच्चों, ये वही वायर होती है जो कि यूजुअली येलो कलर के जो बल्ब होते हैं उनकी जो वायर्स उसके अंदर इस्तेमाल की जाती है, सेम वही वायर होती है जो कि इसके अंदर भी इस्तेमाल की जाती है. और इसका जो सेंट्रल पोर्शन होता है वो हम किसका बनाते हैं, टंगस्टन वायर का बनाते हैं. और ये जो है वो बिल्कुल इसके सेंटर के अंदर प्रेजेंट होती है. और इसके सामने बिल्कुल एक शीशे की विंडो होती है जिसे हम थिन मीका विंडो का नाम देते हैं. और ये वो पोर्शन होता है जहां से आपकी आयनाइजिंग रेडिएशन, आइदर इट इज अल्फा रेज, बीटा रेज, गैमा रेज, एक्स रेज, या कोई भी ऐसी रेज जो हाईली एनर्जेटिक रेज हो, वो यहाँ से मीका विंडो के जरिए इसके अंदर एंटर हो जाती है. उसके बाद अगर आप इस ट्यूब के अंदर देखें तो आपको यहाँ छोटे छोटे गैस के मॉलिक्यूल नजर आ रहे हैं. और ये गैस के मॉलिक्यूल में 90% आर्गन होती है, ठीक है, और 10% क्या होता है, इथाइल अल्कोहल का सैंपल होता है. जीएम काउंटर का टॉपिक बच्चों आपने अपनी बुक, दैट इज योर सनाउल्ला की बुक, वहां से आप लोगों ने इस टॉपिक को तैयार करना है, ठीक है. तो इस क्यूब के अंदर आपको बताया कि दो गैसेज हैं, दैट इज आर्गन एज वेल एज इथाइल अल्कोहल. तो 90% आर्गन और इथाइल अल्कोहल को हम इसके अंदर एंटर कर फिल कर देते हैं इस गैस को. और इसके बाद इस पूरे हिस्से को हमने कॉपर सिलेंडर का हम इसको बनाते हैं. यानी ये देखें बच्चों, इसके सेंटर में एनोड है, इसके ऊपर, और ये जो इसके नीचे है, ये दोनों साइडों पे क्या है, ये कैथोड है. कैथोड पर चार्ज क्या होता है, नेगेटिव, और एनोड पर चार्ज क्या होता है, पॉजिटिव. और उसके बाद हम इसको आगे फर्दर एक रेजिस्टेंस से और हाई वोल्टेज के साथ जो है वो कनेक्ट कर देते हैं. और इसके अंदर जो है वो हम गैस की फिलिंग कर देते हैं. तो ये जो सारी की ट्यूब है, आपको बताया ये कॉपर मेटल की बनी हुई है. और मेटल का जो सिलेंडर है इसको हमने सपोर्ट किया हुआ है इनसाइड अ ग्लास ट्यूब में, ठीक है. तो ये तो इसकी थोड़ी सी कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड बातें थी. अब आपको मैं इसका थोड़ा सा मैकेनिज्म जो है वो बताती हूँ कि जैसे ही ये रेडिएशन इसके अंदर एंटर होती है तो वो क्या करती है, जो गैस के मॉलिक्यूल है उसको आयनाइज कर देगी. फर्स्ट कि आपने जीएम काउंटर को उस जगह पे रखा जहां पे आपको शक है कि यहाँ रेडियो एक्टिविटी प्रेजेंट है. तो अगर रेडियो एक्टिविटी कहीं प्रेजेंट होगी तो वो थिन मीका विंडो के जरिए इसमें एंटर होगी. और एंटर होने के बाद वो क्या करेगी, गैस के मॉलिक्यूल्स को आयनाइज कर देगी. तो आप जानते हैं कि आयनाइजेशन के प्रोसेस में क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन फ्रॉम दी वैलेंस शेल के इलेक्ट्रॉनों से वो रिमूव होंगे. और रिमूव होने के बाद वो दो चीजों में कन्वर्ट हो जाते हैं, वन इज पॉजिटिव आयन एंड अदर इज नेगेटिव आयन, ठीक है. तो जो पॉजिटिव एंड नेगेटिव आयन है, आप जानते हैं कि द मूवमेंट ऑफ आयन इज नोन एज द इलेक्ट्रिक करंट. सो दीज आयन्स विल ट्रेवल टूवर्ड्स योर ऑपोजिट इलेक्ट्रोड, बिकॉज इफ वन आयन हैज अ पॉजिटिव चार्ज देन इट विल मूव टूवर्ड द negative electrode, that is the cathode side. As a result, the positive ion will be moved toward the cathode while the negative ion will move toward the anode. और ये process जब तक continue रहता है तो इस पूरे process के लिए जो हम यहाँ पे potential भी applied करते हैं, that is round about 1000 volt जो है वो हम applied करते हैं between the cylinder में and the wires में, which act as an anode. ठीक है, कि ये जो वायर है जिसे हम टंगस्टन वायर जो हम बना रहे हैं, ये किसके तौर पे अपना रोल प्ले कर रही है, एनोड के तौर पे. तो इन कैथोड और एनोड के दरमियान में हमने कितना पोटेंशियल अप्लाई किया, दैट इज 1000 टू 2000 वोल्ट. और इस वोल्टेज की वैल्यू हम इस तरह से एडजस्ट करते हैं कि इट शुड बी समवट बिलो द ब्रेक डाउन पोटेंशियल ऑफ द गैशियस मिक्सचर. के ये जो आपके पास वैल्यू होगी गैशियस मिक्सचर के वोल्टेज की,
the value of this voltage is adjusted to be somewhat below the breakdown potential of the gaseous mixture, जो आपका gaseous mixture है इनकी value को कम होना चाहिए. When an ionizing particle passes through the tube, कि जब भी कोई आपके पास ionizing radiation like alpha rays, beta rays या gamma rays में से पास होती हैं, तो वो क्या कर देती हैं? सारे मिक्सर को आयनाइज कर देती हैं, और आयनाइज करने के बाद इनसे क्या प्रोड्यूस होते हैं? आयन्स पेयर. तो भी आपको बताया था कि जो पॉजिटिव एंड नेगेटिव आयन जो प्रोड्यूस होंगे वो कहाँ चले जाएंगे? अपने अप्रोप्रिएट इलेक्ट्रोड की जानिब. अप्रोप्रिएट का मतलब क्या है कि अगर किसी के पास पॉजिटिव चार्ज है तो वो अपने नेगेटिव इलेक्ट्रोड दैट इज द कैथोड की साइड पर क्या करेगा? मूव करेगा. उसके बाद बच्चों फिर क्या होगा कि यहाँ से इलेक्ट्रिक करंट की जो पल्स है, क्योंकि आप जानते हैं कि जैसे ही ये आइंस मूव करेंगे तो द मूवमेंट ऑफ आइन इज नोन एज द फॉर्मेशन ऑफ एन इलेक्ट्रिक करंट, और इस रिजल्टिंग पल्स ऑफ करंट को जो है वो हम ट्यूब के जरिए कहाँ पे लेके जाएंगे? वोल्टेज पल्स अक्रॉस आर, यानी यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है हमारी, ये जो करंट की वैल्यू है वो इस रेजिस्टेंस तक आएंगी, और यहाँ पे जो पल्स है उसको हम कम से कम रखते हैं. और रेजिस्टेंस का मकसद ये होता है कि अगर आपके पास करंट की वैल्यू बहुत ज्यादा होगी है तो हम इसको किसी ऐसी रेजिस्टेंस से गुजारे जहां से ये करंट की वैल्यू रिड्यूस होकर कहाँ तक रहे? सिर्फ और सिर्फ 10 माइक्रोवोल्ट तक रहे. और ये इलेक्ट्रॉनिक पल्स जो है वो आगे किसके साथ कनेक्ट होता है? एम्पलीफायर के साथ. और ये एम्पलीफायर क्या करता है? इस स्मॉल पल्स वोल्टेज और एम्पलीफाई करके इसको कहाँ तक लेकर जाता है? 5 to 50 वोल्ट तक लेकर जाता है. और उसके बाद ये डिवाइस आगे आपके डिजिटल काउंटर के साथ अटैच होती है, जो कि हमें बताती है कि कितनी रेडियो एक्टिविटी की जो रेज है वो इसके अंदर प्रेजेंट है, और इस जगह पे या कोई भी पर्टिकुलर प्लेस के ऊपर जो है वो ये हमें फिर उसकी वैल्यूज को मेजरमेंट करके बता देता है. ठीक है, तो आगे जो है वो अगर आप फर्दर देखें तो ये जितनी भी बातें आपको बताई ये सारी की सारी उन रेस को मेजर करेंगी जो कि बीटा रेस और गैमा रेस के लिए है. ठीक है, तो ये डायग्राम आपकी अल्फा रेस की मेजरमेंट के लिए नहीं होंगी. उसकी वजह क्या है कि ये सिर्फ और सिर्फ बीटा और गैमा रेस को मेजर कर सकती है, अल्फा रेस के लिए सूटेबल नहीं है. उसकी वजह ये होती है कि जो इसके अंदर शीशा है, जो ग्लास ट्यूब है, वो बहुत ही ज्यादा थिक होती है, और इसकी वजह से वो उसके अंदर पेनिट्रेट नहीं हो पाती. तो डिटेक्ट करने के लिए अल्फा पार्टिकल को फिर हम क्या करते हैं, इस तरह का जो सैंपल है वो हम इस तरह की जो जीएम काउंटर है वो यूज करते हैं. तो इसके अंदर हम क्या करते हैं कि अगेन एक्सिली माउंटेड फाइन वायर इनसाइड अ ट्यूब विच इज मेंटेन्ड एट अ नेगेटिव पोटेंशियल विद रिस्पेक्ट टू द वायर. कि इसके अंदर जो है वो हम क्या करते हैं, इस ट्यूब में अगेन एक फाइन वायर जो है वो इस्तेमाल करते हैं, और ये जो ट्यूब होती है उसके अंदर क्या मौजूद होता है? ड्राई एयर होती है एट एटमोस्फेरिक प्रेशर पर, एंड हैज एन एक्सट्रीमली थिन फाइल विंडो एट वन एंड, यानी इसके एक एंड पर जो है वो आपको वही बताया कि वही थिन मीका विंडो होगी, और अल्फा पार्टिकल वहां से जो है वो डिटेक्ट हो जाते हैं अंडर द ट्यूब थ्रू दिस विंडो. और ये तो बातें थी इसके हवाले से. और कहते हैं जो लेटेस्ट जीएम काउंटर है ये मेजर कर सकता है 10^5 काउंट पर सेकंड, यानी एक सेकंड में इसकी इतनी ज्यादा पावर होती है कि ये डिटेक्शन रेट इसका इतना ज्यादा इंक्रीज हो जाता है. उसके बाद बच्चों जो आप लोगों ने सेकंड टॉपिक स्टार्ट करना है दैट इज योर सिंटिलेशन काउंटर. ठीक है, जो सिंटिलेशन जो है उसके बारे में याद रखिएगा. सिंटिलेशन एक ऐसा सब्सटेंस होता है. अच्छा, ये सिंटिलेशन काउंटर आपने अपनी बुक से तैयार नहीं करना, ये आपने जो आपको नोट्स प्रोवाइड किए गए थे वहां से आप इस टॉपिक को तैयार करेंगे. ठीक है, एक सिंटिलेशन वो सब्सटेंस होता है जो कि स्मॉल फ्लैश ऑफ लाइट प्रोड्यूस करता है जब उसके अंदर से हम क्या करते हैं, व्हेन स्ट्रक बाय अ फास्ट चार्ज पार्टिकल. ये सिंटिलेशन की डेफिनेशन है कि सिंटिलेशन वो सब्सटेंस है जो कि लाइट प्रोड्यूस करते हैं. लाइट कब प्रोड्यूस करते हैं? जब उनके साथ कोई भी चार्ज पार्टिकल स्ट्राइक करते हैं. तो रदरफोर्ड ने क्या किया, इस्तेमाल किया स्पिन थेरिस्कोप को. ठीक है, इसका नेम क्या है? स्पिन थेरिस्कोप फॉर द डिटेक्शन एंड द काउंटिंग ऑफ अल्फा पार्टिकल. अल्फा पार्टिकल की काउंटिंग और डिटेक्शन के लिए रदरफोर्ड ने जो डिवाइस इस्तेमाल की उसका उसको क्या नेम दिया? स्पिन थेरिस्कोप का. ठीक है, और इसके अंदर होता क्या है कि जो रेडियो एक्टिव सब्सटेंस होते हैं उसको हम कहाँ पे इकट्ठा कर देते हैं? ऑन द टिप ऑफ द वायर पे. यहाँ देखें कि अगर आप यहाँ देखें तो यहाँ पे ये एक स्पिन थेरिस्कोप है, इसके अंदर ये एक वायर है, और इस वायर के ऊपर क्या रखा गया है? रेडियो एक्टिव सब्सटेंस जो है वो रखे गए हैं.
अब इसके बाद क्या होता है कि जैसे ही आप वायर के कॉर्नर पर रेडियो एक्टिव सब्सटेंस को चढ़ा देते हैं और वो क्या इमिट करता है, अल्फा पार्टिकल को, तो हर पार्टिकल किसके साथ स्ट्राइक करता है, जिंक सल्फाइड की सतीन से। और जैसे ही अल्फा पार्टिकल जिंक सल्फाइड की सतीन से स्ट्राइक करेंगे तो ये क्या प्रोड्यूस करेंगे, फ्लैश ऑफ लाइट। एंड दिस फ्लैश ऑफ लाइट है जिसको आप सिंटिलेशन का नाम देते हैं, इसको आप आई पीस के साथ दे सकते हैं और इस डिवाइस के जरिए आप अल्फा पार्टिकल को 50 से 200 तक जो है वो काउंट कर सकते हैं। तो ये बच्चों आपके पास सिंपलेस्ट थी, इसके अंदर जो मॉडर्न है वो आप लोगों ने तैयार नहीं करना। जो सिंटिलेशन काउंटर है ये सिंपल है कि इसके अंदर आपको क्या बताया गया कि इसके अंदर हम क्या करते हैं कि एक साइड से जो है वो आप देख सकते हैं इस डिवाइस में, वायर के ऊपर हम क्या रखते हैं, रेडियो एक्टिव सब्सटेंस, और ये रेडियो एक्टिव सब्सटेंस जो है वो अल्फा रेस को एमिट करता है। ये अल्फा रेस किसी ऐसे सब्सटेंस जिसको आपने सिंटिलेशन सब्सटेंस का नाम दिया था, सिंटिलेशन सब्सटेंस वो सब्सटेंस होते हैं जो कि क्या प्रोड्यूस करते हैं, फ्लैश ऑफ लाइट प्रोड्यूस करते हैं जब उनके साथ कोई भी अल्फा बीटा या गैमा रेस जाके स्ट्राइक करती है। तो जब ये रेडियो एक्टिव सब्सटेंस अल्फा रेस को एमिट करते हैं तो ये अल्फा रेस जाके इस जो आपके पास जिंक सल्फाइड की सतीन है इसके साथ स्ट्राइक करते हैं और इस फ्लैश ऑफ लाइट को आप आई पीस के साथ ऑब्जर्व कर सकते हैं। ठीक है, और उसके बाद अगर आप इनके साथ डिटेक्टर को अटैच कर दें तो वो डिटेक्टर प्रॉपर जो है वो मेजरमेंट करके आपको इसकी वैल्यू बताते हैं और वो वैल्यूज जो है वो सिंटिलेशन के लिए 50 to 200 तक जो है ये काउंटिंग पर सेकंड के हिसाब से कर सकता है। ओके स्टूडेंट, यहाँ तक जो है वो हमारा टॉपिक एंड होता है। टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज।